السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم سورة البقرة کی آیت نمبر 173 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے انما حرم علیکم المیتۃ، یقیناً تم پر مردار حرام ہے۔ اللہ رب العالمین نے مردار کو حرام قرار دیا ہے۔ مردار کیا ہے؟ جو بغیر ذبح کے مر جائے، اس کا خون جسم اور رگ سے نہ نکلا ہو، اس کا گوشت نہیں کھا سکتے، یعنی وہ جانور جو تڑپ تڑپ کر مر جائے یا اپنی فطری اور طبعی موت سے مر جائے، اس کو ہم نہیں کھا سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے مردار کو حرام قرار دیا ہے۔ والدم، اور خون کو حرام کیا ہے۔ خون جو بہتا ہے، جیسے جانور ذبح کرے تو رگوں سے تیزی سے خون نکلتا ہے، تو یہ خون جو بہہ رہا ہے اس کا کھانا حلال نہیں ہے، جائز نہیں، اللہ نے اس کو حرام قرار دیا ہے۔ بہت سارے لوگ جو گوشت کا کاروبار کرتے ہیں وہ خون کو کسی برتن میں روک لیتے ہیں اور کسی غیر مسلم اور کسی دلت کو بیچ دیتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ کھاتے ہیں۔ تو جب اس کا کھانا حلال نہیں ہے تو اس کا بیچنا بھی جائز نہیں ہے، اور اس سے جو کمائی ملے، پیسہ ملے، وہ بھی حلال اور جائز نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے خون کو حرام کر دیا ہے، اس کا کھانا جائز نہیں ہے۔ تو مردار حرام ہے، خون حرام ہے۔ ولحم الخنزیر، انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر، اللہ رب العالمین نے تم پر مردار کو، خون کو اور خنزیر کے گوشت کو حرام کر دیا ہے۔ خنزیر کا گوشت، یہ سراپا حرام ہے۔ کچھ جانوروں کو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے حرام قرار دیا ہے۔ حرام کردہ جانوروں میں سے ایک خبیث اور ناپاک اور نجس جانور خنزیر ہے، سور ہے۔ اور بہت سارے جانور ہیں جو ہمارے لیے حلال ہیں، جیسے بکری ہے، گائے ہے، اونٹ ہے، دمبا ہے، اور جنگلی جانوروں میں سے بہت سارے جانور ہمارے لیے حلال ہیں، پرندے حلال ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے بعض جانوروں کو حرام قرار دیا ہے۔ جن چیزوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا رب العالمین نے منع کیا ہے، ان حرام کردہ چیزوں میں ہمارے لیے فائدہ ہے۔ جیسے اللہ نے مردار حرام کیا ہے، مردار نہیں کھا سکتے، خون حرام کیا ہے، ہم نہیں استعمال کر سکتے، پی سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں، خنزیر کا گوشت کھانا حرام ہے، اور بہت سارے حرام جانور ہیں۔ جن چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے اس میں ہمارا فائدہ ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں گندی ہیں، اور یہ چیزیں جسم میں جب داخل ہوں گی پھر انسان کے جسم پر اس کا اثر ہوگا۔ خنزیر کا گوشت حرام ہے،
अब देखिए कितनी नजीस और कितनी खबी, कितना खबीस जानवर है, कितना गंदा जानवर है, इंसानों का पाखाना खाता है। इंसान ये कैसे गवारा कर सकता है उसका गोश्त खाए, उसका नाम लीला ज़ुबान पर गिरा गुजरता है, उसको खाना कैसे गवारा करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन का बड़ा एहसान है कि उसने हमें एक ऐसा दीन दिया है जो पाकीज़ा है, और अल्लाह ताला ने पाकीज़ा चीज़ों के खाने का हुक्म दिया है। और इससे पहले की आयत में 172 नंबर की जो आयत है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, अल्लाह ताला ने यहाँ हुक्म दिया पाकीज़ा चीज़ें खाओ, और उसके बाद की आयत में जो खबीस और नाजायज़ है उसे अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। वमा उहिल्ल बिहि लिग़ैरिल्लाह, और जो गैरुल्लाह के लिए चढ़ाया गया हो, और जो गैरुल्लाह के लिए चढ़ाया गया हो बुतों के नाम पे, या कब्रों पर जो चढ़ावा चढ़ाया गया है वो भी नहीं खा सकते। क्यों? ईमानी गैरत, तौहीद की अजमत, वो चीज़ जो जिसमें शिरकिया आमेजिश हो उसको नहीं खा सकते। एक गैरतमंद मोमिन ये गवारा नहीं कर सकता है वो शिरकिया चीज़ के नाम पे वो खाए। वमा उहिल्ल बिही लिग़ैरिल्लाह, और जो गैरुल्लाह के लिए, अल्लाह के अलावा के लिए चढ़ाया गया हो, क्योंकि अहल्ला या उहिल्ला ये आवाज़ को कहते हैं। अहल्ला उहिल्ला जो कलमा है अरबी का, इसमें आवाज़ होती है, आवाज़ को कहा जाता है। क्योंकि जब चढ़ाया जाता है तो लोग उसमें पुकारते हैं, आवाज़ निकालते हैं, तो वो सामान जो गैरुल्लाह के लिए रख दिया गया हो, गैरुल्लाह के लिए चढ़ा दिया गया हो बुतों के नाम पे, या कब्रों पर, या किसी और शख्सियत के नाम पर, तो वो चढ़ाया हुआ सामान या खाना पीना ये जायज़ नहीं है। यहाँ पर अल्लाह ताला ने चार हराम करदा चीज़ों से मना किया है, चार मुहर्रमात का तस्करा किया है कि चार चीज़ें नहीं खा सकते। लेकिन यहाँ सिर्फ ये मकसद ना रहे कि चार ही चीज़ हराम है, बल्कि अहादीस में इनके अलावा भी बहुत सारी हराम चीज़ें मौजूद हैं, और दीगर कुरानी आयात में भी उसकी तफासील और मनहियात की लिस्ट मौजूद है कि जो चीज़ें नहीं खा सकते हैं उनका तस्करा कुरान करीम की दूसरी आयतों में और भी मौजूद है। तो यहाँ चार चीज़ों का जो जिक्र किया गया, इसका मतलब ये ना लिया जाए कि सिर्फ चार चीज़ें हराम है, बल्कि अल्लाह ताला ने हलाल चीज़ों का, हलाल चीज़ों के खाने का हुक्म दिया, फिर उसके बाद इन चार चीज़ों से मना के कहा कि ये चीज़ें मत खाओ। और अगर आप देखें कि यहाँ पर चार चीज़ें हराम की गई हैं, तो इसमें सबसे ख़तरनाक, इसमें सबसे सख्त जो हराम है वो क्या है? वमा उहिल्ल बिही लिग़ैरिल्लाह, जो गैरुल्लाह के नाम पे चढ़ाया गया हो। जबकि इसमें चीज़ जो चढ़ाई जाती है पाकीज़ा होती है, अच्छी होती है, हलाल होती है, जैसे जानवर दबा करके चढ़ाया गया हो, इसी तरीके से गोश्त चढ़ाया गया हो, मिठाई चढ़ाई गई हो, पैसा चढ़ाया गया हो, सामान चढ़ाया गया हो, खाने पीने की चीज़ रखी गई हो, जबकि ये पाकीज़ा है, ये हलाल है, लेकिन नहीं खा सकते। आज अहले बिदात क्या कहते हैं कि देखो हम नजर व नियाज चढ़ाते हैं वलियों के नाम पे, बाबाओं के नाम पे नजर व नियाज जो पेश करते हैं वो सब हलाल चीज़ है, सूजी हलाल है, रवा हलाल है, शकर हलाल है, घी हलाल है, मेवाजात हलाल है, लेकिन जब उसको मिक्स कर दिया गया तो अहले हदीस कहते हैं कि वो हराम हो गए। जी हाँ, ये ऐसे ही हराम है जैसे बुतों के नाम पे हलाल चीज़ों, पाकीज़ा चीज़ों को रखा जाता है, और बाग़ैरत मोमिन इसको लेना, इस्तेमाल करना गवारा नहीं करता, क्योंकि ये हराम की लिस्ट में सबसे ख़तरनाक हराम है, क्योंकि ये इसमें शिर्क की मिलावट है। बकिया ये मुर्दार खून, खिंजीर
ये तो हराम है, ये तो हराम है। लेकिन इसके अलावा उमा ओहिल लग़ैरिल्लाह, उमा ओहिल अभी लग़ैरिल्लाह जो है, इस ज़िम्न में जो हलाल चीज़ें गैरुल्लाह के नाम पे रख दी गई, इसकी कबाहत और इसकी शनात बढ़ जाती है इनसे पहले के तीन मुहर्रमात पर। तो ये चार चीज़ें अल्लाह ताला ने मना किया है। तो जो कब्रों पर, आस्थानों पर जानवर ज़बह किए जाते हैं, या बुतों के नाम पे जानवर ज़बह किए जाते हैं, या इस तरीके से जो वलियों और बुज़ुर्गों के नाम पे नजर व नियाज कब्रों पर या किसी जगह पे चढ़ाया जाता है, ये सारी चीज़ें हराम और नाजायज़ और शिर्क है। अल्लाह ताला ने इसे मना फरमाया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मलऊन मन ज़बह लिग़ैरिल्लाह, अल्लाह की लानत है उस पर जो गैरुल्लाह के नाम पर जानवर ज़बह करे। अजमल उलमाउ अलौ अन्न मुस्लिमन ज़बह ज़बीहहु يريد بذبحها التقرب الى غير الله صار مرتدا وذبيحته ذبيحه وذبيحته ذبيحه مرتد। तफसीर अज़ीज़ी में इबारत मौजूद है कि उलमा का इस बात पर इजमा है कि अगर किसी मुसलमान ने कोई जानवर गैरुल्लाह का तकर्रुब हासिल करने की नीयत से ज़बह किया तो वह शख्स काफिर हो गया, मुर्तद हो गया। यानी गैरुल्लाह के नाम पे जानवर ज़बह करना ये शिर्क है, ये कुफ्र की तरफ कुफ्र है, जो इस्लाम से खारिज कर देने वाला अमल है, और उसका ज़बीहा एक मुर्तद का ज़बीहा है। यानी जैसे काफिर का ज़बीहा नहीं खा सकते हैं, ऐसे ही इसी गैरुल्लाह के नाम पे जो जानवर ज़बह किया गया है उसका ज़बीहा नहीं खा सकते हैं। तो ये चार मुहर्रमात है। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है, फ़मन इज़्तुर्र ग़ैर बाग़िन वला आदिन फ़ला इस्मा अलैह। फिर जो मजबूर कर दिया गया, यानी जो मजबूर हो जाए, अब उसके सामने कोई ऑप्शन नहीं है, कोई खाने की चीज़ नहीं, बिल्कुल मजबूर है, और मजबूरी ऐसी है जो जानलेवा साबित हो सकती है। गुर्बत इतनी ज़्यादा है, फाका इतना ज़्यादा हो गया है कि अब इसके आगे गाड़ी नहीं चलने वाली है, आदमी मर जाएगा, नहीं खाएगा तो भूखा प्यासा मर जाएगा। तो ऐसी कंडीशन, ऐसी मजबूरी हो, फ़मन इज़्तुर्र ग़ैर बाग़िन वला आदिन फ़ला इस्मा अलैह। फिर जो मजबूर हो जाए और वो शख्स हद से आगे बढ़ने वाला और ज़्यादती करने वाला ना हो, यानी वो चंद लुकमा खा ले कि जिससे उसकी कमर सीधी हो सके, उसकी कमर सीधी हो सके, उसकी जान महफूज हो सके, बच जाए, तो कहा फला इस्मा नहीं, उस पर कोई गुनाह नहीं। यानी अगर वो हराम चीज़ों को खा लेता है तो उस पर कोई गुनाह नहीं। इन्नल्लाह गफूर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। तो यहाँ आयत के आखिरी हिस्से में अल्लाह ताला ने ये कहा है कि ये चार चीज़ें तो हराम है, इससे बचना है, लेकिन अगर इंसान की ऐसी मजबूरी आ जाए कि जहाँ कोई चारेकार नहीं है और आदमी बिल्कुल परेशान है, अगर नहीं खाएगा, अगर उसको नहीं लेगा तो उसकी जान जा सकती है, उसको ख़तरा है, जान का ख़तरा है, तो शरीयत ने रुख्सत दी है, शरीयत ने रुख्सत दी है कि वो इन हराम चीज़ों से फ़ायदा उठा सकता है। चूँकि ये मजबूरी है, अल्लाह ताला मेहरबान है, इसलिए हमको ये रुख्सत दे दी कि हम इन हराम चीज़ों में से हम जो चंद लुकमा खा लें जिससे हमारी जान महफूज हो सके, जान बच जाए, तो अगर हद से आगे बढ़ने वाला ना हो और ज़्यादती करने वाला ना, यानी बहुत ज़्यादा ना खाए और फिर दोबारा उसकी तरफ लौटे ना बिला वजह, ज़रूरत के वक्त उसने कुछ इस्तेमाल कर लिया, अल्लाह ताला कहता फला इस्मा अलैह, इस पर कोई गुनाह नहीं। इन्नल्लाह गफूर रहीम, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला है, माफ़ करने वाला है। यानी ये रुख्सत है, और अगर कोई शख्स रुख्सत पर अमल ना करे और अल्लाह ताला की हराम कर दिए ये तो बचता रहे, अल्लाह ने इजाज़त तो दी है, रुख्सत तो दी है, लेकिन वो आदमी ना उठाए तो उसका मामला अलग है, वो अजीमत पर अमल किया, वो अजीमत पर अमल किया है। यहाँ फ़मन इज़्तुर्र ग़ैर बाग़िन वला आदिन फ़ला इस्मा अलैह, यानी जो इबारत है मेरे कुरान करीम की, जो ये आयत है, इसी आयत को मद्देनज़र रखते हुए उसूल फ़िक्ह के उलमा ने ये कायदा निकाला है। क्या कायदा है? अज़्ज़रूरात तुबीहुल महज़ूरात, यानी ये जो मजबूरी और इमरजेंसी मामला होता है, परेशानी का जो मामला होता है, ये परेशानी मजबूरी हराम चीज़ों को हलाल बना देती है। जैसे यहाँ है मुर्दार खाना हराम है, खून खाना हराम है, ऐसे ही खुलदीर का गोश्त खाना हराम है,
गैरुल्लाह के नाम पे नजर नया जो चढ़ाया गया वह हराम है, लेकिन आदमी बिल्कुल परेशान है, कोई रास्ता नहीं है, बिल्कुल मरने के कगार पर पहुंच चुका है, तो वो इन हराम चीज़ों से फ़ायदा उठा सकता है। लेकिन फ़ायदा का मतलब ये नहीं कि खूब लूटे, बस उतना खा ले जितनी कि उसकी कमर सीधी हो सके, चंद लुकमे खा ले अपनी जान बचा ले, तो ये जायज़ है, ये रुख्सत है। अज़रूरात तुबीहुल महज़ूरात का मतलब यही हुआ। उसके बाद इन्नल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह ताला ने कुरान की ये आयत इस पर ख़त्म किया, इन्नल्लाह गफूर रहीम। सईद इब्न जुबैर रहमतुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह गफूर है, माफ़ करने वाला है। लिमा अकल मिनल हराम, कि बंदा ने जो हराम खाया है, असल फी नफ्सी चीज़ तो हराम है, मगर बंदे को रुख्सत दी गई तो उसने हराम खाया, फी नफ्सी चीज़ हराम है, तो अल्लाह ताला माफ़ करने वाला, यानी अगर बंदा खा ले तो उस पर कोई मुआखज़ा, कोई पकड़, कोई अजाब नहीं होगा। नॉर्मल हालत में अगर वही हराम खाए तो ये क्या है, गुनाह है, हद से तजावज़ कर रहा है, अल्लाह की हराम करदा चीज़ों में तसरुफ़ कर रहा है, नाफरमानी कर रहा है, गुनाह मिलेगा। रहीम, अल्लाह ने कहा रहीम, अल्लाह रहम करने वाला मेहरबान है। कहते इस अहल लहू अल हराम फिल इस्तरार, कि अल्लाह ताला ने परेशानी के आलम में हराम चीज़ को हलाल कर दिया, ये अल्लाह ताला की रहमत है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसूल दिया है, लेकिन मजबूरी परेशानी में उसने हमारी रियायत की है, रुख्सत दी है, हमारी परेशानी को मद्देनज़र रखते हुए इजाज़त दे दी है, रुख्सत दे दी है, हम चाहे तो हराम चीज़ों से चंद लुकमा खा करके अपनी जान बचा सकते हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको नेक अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अक़ुल क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम लिसान मुस्लिमीन, अस्तग़फिरुहु इन्नहु गफूरुर रहीम, व सल्लल्लाहु अला नबिय्यिना मुहम्मद व सल्लम तस्लीमा कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।